हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर केतन शाह अहमदाबाद गुजरात से। जब हमारे पास कोई पेशेंट आता है, हम पूछते हैं कि आपको नाक से पानी आता है, तलवे में खुजली होती है, आंख से पानी आता है, आंख में खुजली होती है। तब पेशेंट बोलेगा हाँ भाई हाँ होता है, आप इलाज बताओ। तब हम समझ जाते हैं कि ये पेशेंट को कुछ एलर्जिक राइनाइटिस है फीवर है, बेचारा एलर्जी से बहुत परेशान होता है। और ऐसे सिम्टम्स में होम्योपैथी बहुत अच्छे से पेशेंट को परमानेंटली ठीक करती है। बहुत सारी दवाइयां हैं होम्योपैथिक में एलर्जी राइनाइटिस के लिए, नाक से पानी आना, छींक आना। उसमें से एक दवाई है अरुंडो। इसके बारे में मैं आज बात करूंगा। ये दवाई इतनी नोन नहीं है, लेकिन अगर आप उसके सिम्टम्स जानोगे और पेशेंट के साथ उसके सिम्टम्स मैच हो जाएंगे तो ये बहुत अच्छा काम करती है। तो हम शुरू करते हैं आज की मेडिसिन अरुंडो। अरुंडो एलर्जिक राइनाइटिस यानी हे फीवर के अलावा भी पेट की तकलीफों में, स्किन की तकलीफों में, बाल की तकलीफ में और बहुत सारे दूसरे सिम्टम्स भी है जिसमें ये काम करती है। तो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा और लास्ट में ये भी बताऊंगा कि कौन सी पोटेंसी में ये दवाई लेनी चाहिए। तो शुरू करता हूं आज का ये वीडियो। अरुंडो, जिसको रीड ग्रास भी बोलते हैं, ये रीडी ग्रास है नाम ग्रास, लेकिन दिखता है वो बंबू जैसा, और उसके जो रूट में से ये दवाई तैयार होती है। मैंने बताया इस तरह से ये हे फीवर की, एलर्जिक राइनाइटिस की बहुत अच्छी दवाई है। और जो ऐसी सिम्टम्स की जो हर साल आते हैं, मतलब कोई किसी को फरवरी मार्च में प्रॉब्लम होगा तो हर फरवरी मार्च में उसको एलर्जिक के सिम्टम्स दिखाई देंगे। हे फीवर मतलब क्या कि कोई भी चीज की एलर्जी, जैसे वो पोलन की हो सकती है, या तो डस्ट माइट से हो सकती है, या तो आपके घर में कारपेट है या पेट है, वो सब की वजह से अगर आपको उसकी एलर्जी हुई और आपसे आपके नाक से पानी आना, छींक आना, आंख में नाक में खुजली आना, खांसी होना और हल्का सा बुखार फील होना, उसको हे फीवर बोलते हैं। और अरुंडो का मेन सिम्टम्स क्या है? तो उसमें जो बर्निंग और खुजलाहट होती है, खुजली होती है, वो मुंह के ऊपर के पोर्शन में, जिसको पैलेट्स बोलते हैं, वहां से उसको शुरू होता है। और खुजली के साथ उसको आंख में भी तकलीफ होती है। तो कैंट में बहुत अच्छा रूब्रिक है कि माउथ इचिंग, पैलेट, बर्निंग। तो खुजली भी होती है और बर्निंग भी होता है, तो हमें अरुंडो मेडिसिन सोचनी चाहिए। इसमें शुरुआत में नाक से पतला वाटरी पानी होता है, बाद में वो पानी ठीक हो जाता है, म्यूकस जैसा हो जाता है। पेशेंट इतना परेशान हो जाता है, उसको जो नाक में खुजली आती है, रूट ऑफ द माउथ जो खुजली आती है, वो बहुत परेशान हो जाता है, उसकी स्मेल चली जाती है। और मतलब जब सर्दी होती है तो नाक से आवाज आती है, और साथ में एपी सिम्टम्स है कि सलाइवेशन होता है और उसको प्यास भी बहुत लगती है। कोराइजा जब सर्दी होती है तो उसको मुंह से पानी निकलता है, प्यास भी बहुत लगती है। यहां मुझे मर्पसोल नाम की मेडिसिन का इंडिकेशन ध्यान में आ रहा है। पेशेंट कैसा होता है कि बहुत जल्दी जल्दी हंसता है, और लेकिन उसके माइंड में एक लेसिवियस आइडिया भी चलते रहते हैं। ये बहुत अच्छी स्लाइड है, आप देखोगे तो पूरी मेडिसिन का आइडिया इसमें आ जाएगा। तो यहाँ एक जगह आप देख सकते हो तो उसको पूरे बॉडी में इचिंग होती है, और दूसरा यहाँ की एक बर्निंग दिखाई देता है। मतलब कान में उसको खुजली आएगी, मुंह में खुजली आएगी, टट्टी की जगह खुजली आएगी, यूरिन में प्रॉब्लम होगा खुजली की वजह से, हाथ पैर में खुजली, पूरी स्किन पे, पूरी बॉडी की स्किन के खुजली, निपल्स, ब्रेस्ट के निपल पे खुजली आएगी। तो खुजली, इचिंग एंड बर्निंग, ये मेडिसिन का मेन सिम्टम्स है। अब हम उसके सिर के सिम्टम्स देखते हैं। तो आप देख सकते हो कि एक बच्चा है, उसके पूरे बाल चले गए हैं। तो हेयर फॉल्स एंटायरली इन चिल्ड्रंस, मतलब पूरे बाल बच्चों के चले जाना। और क्यों हो सकता है? क्योंकि उसको सिर में पस्ट्यूल्स होते हैं, स्केली डेंड्रफ होता है, और शायद उसकी वजह से ही सारे बाल चले जाते हैं। उसके जो बाल के रूट है वो पेनफुल होता है, सिर में खुजली आना। तो
हेड सिम्टम्स और खास करके बच्चों में बाल चले जाने के लिए ये बहुत अच्छी दवाई है। और पेट की तकलीफ, बच्चों को जब दांत आते हैं तब डायरिया होता है, जब वो फीडिंग लेते हैं तब डायरिया होते हैं, तो हमारे ध्यान में कैमोमिला, कैलकेरिया फॉस, फोडोफाइलम ऐसी दवाई ध्यान में आती है। लेकिन इसके लिए अरुंडो भी बहुत अच्छी दवाई है, जहां ग्रीनिश टूल होते हैं। मेल सिम्टम्स की बात करें तो आफ्टर सेक्स उसको स्पर्मेटिक कोड, वहां की जगह पे उसको दर्द होगा और सांस लेने में तकलीफ होगी सेक्स के बाद। और भी सिम्टम्स देखो तो उसके पेट में ठंडापन लगता है, उसकी टंग पर फिशर्स हो जाते हैं, अल्सर एंड एक्जिमा, यहां कॉर्नर सब्स के माउथ में उसको एक्जिमा मतलब स्किन डिजीज हो जाता है, अल्सर हो जाता है, और अगर क्रैक हुए तो नाइट्रिक एसिड। कान के सिम्टम्स बहुत अच्छे हैं, कान में भी उसको जलन होगा, खुजली आएगी, कान के पीछे जब आप देखोगे तो उसको एक्जिमा दिखाई देगा, और कान के अंदर इन्फ्लामेशन की वजह से एक डिस्चार्ज होता रहता है। तो कान की बहुत अच्छी दवाई है। और भी क्या सिम्टम्स हम देख सकते हैं, बहुत छोटी मेडिसिन है लेकिन काफी स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन वाले सिम्टम्स है कि उसको सूजन आती है हाथ पैर में, उसके पैर में ऑफेंसिव स्मेल, अगर पैर में पसीना होगा तलिए में लेकिन उसमें से स्मेल भी बहुत आएगी, और उसके उंगलियों पे और हिल्स में क्रैक्स हो जाते हैं, फिशर्स हो जाते हैं, जैसे पेट्रोलियम में होते हैं, ग्रेफाइटिस में होता है, और यूरिन में उसको रेड सैंड मतलब स्टोन की वजह से उसका यूरिन रेड होता है। अब मैं डायरेक्ट कुछ रेपर्टरी से, कैंट रेपर्टरी से जो रूब्रिक लिए है और उसमें और कौन सी दवाई आती है वो डिस्कस करने जा रहा हूं। तो पहला रूब्रिक है नोज कोराइजा एन्युअल हे फीवर, मतलब हर साल हे फीवर जैसे सिम्टम्स आना, उसमें इलियम सेपा, अरुंडो, नेट्रमोर, सबाडिला और सिनापिस नाइग्रा। अगर सिनापिस नाइग्रा के बारे में अलग से मेरा वीडियो है, अगर आप जानना चाहो तो वो वीडियो की विजिट कर सकते हैं। मैंने बताया कि पैर के तलियों में स्वेटिंग होता है और उसमें से बदबू आती है, तो आप सिलीशिया सोच सकते हैं, थूजा सोच सकते हैं, अरुंडो, पल्सेटिला, ये सब दवाइयां सोच सकते हैं। नाक के अंदर खुजली आना एलर्जी की वजह से, अरुंडो, कोस्टिकम, नक्सवामिका, सल्फर, बहुत सारी दवाई है लेकिन मैं आपको जो जो मेन मेडिसिन है वो यहां डिस्कस करता हूं। कान के पीछे एक्जिमा होना, क्रैक्स होना, तो अरुंडो के अलावा ग्रेफाइटिस, कैलकेरिया कार, मेजेरियम, ये सारी दवाइयां है। कैलकेरिया कार सिर्फ बच्चों के लिए मेरा एक अलग से वीडियो है कि बच्चों में कहां आप कैलकेरिया कार प्रिस्क्राइब करोगे, आप जरूर देखना, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है। ज्यादातर जब सिम्टम्स होते हैं, मतलब जब नाक से पानी आना, छींके आना, और एन्युअली जब प्रॉब्लम होता है, तो एक बार मैं 30 पोटेंसी में पेशेंट को दवाई रिपीट करता हूं, मतलब 30 पोटेंसी अरुंडो, 30 पोटेंसी की 3 गोली सुबह, 3 दोपहर और 3 शाम, इस तरह से रिपीट करता हूं, और जब ठीक हो जाए तब बंद कर देता हूं। लेकिन अगर पेशेंट को कई बार क्या होता है कि कंस्टिट्यूशन मेडिसिन की जरूरत होती है, उसको परमानेंट ठीक करने के लिए कंस्टिट्यूशन मेडिसिन की जरूरत होती है, तब फिर अलग से उसकी जो दवाई आती है वो देते हैं। लेकिन इमीडिएट रिलीफ के लिए अरुंडो देना चाहिए, और हो सकता है कि अरुंडो से पेशेंट परमानेंट भी ठीक हो जाए। तो ये मेरे क्लिनिक का नाम हैप्पी होम्योपैथिक है, और ये स्लोगन है बी हैप्पी विथ होम्योपैथी। आशा करता हूं कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। थैंक यू वेरी मच।